आवाज़ सुन रहे हो? तो ये आवाज़ है इस बज़र की। ये बज़र आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरीके से बजता है। तो आज हम इस बज़र से बनाएंगे डोर अलार्म। मतलब जैसे कि हम किसी कमरे में रहते हैं और बिना हमसे पूछे जो कि कोई एंटर कर देता है, तो उसके लिए बनाएंगे हम आज। तो इसके लिए हमें चाहिए ये एक बैटरी, 9 वाट की बैटरी जो कि आती है। साथ में चाहिए एक ये कनेक्टर। ये सारी चीज़ें आपको इलेक्ट्रिक शॉप पे मिल जाएंगी। इसके अलावा इसमें सबसे मेन चीज़ है ये बज़र। तो ये बज़र काफ़ी लोगों को ढूंढने पे नहीं मिलता, तो मैं आपको बता दूं, जहाँ पे बाइक बनती है यानी कि बाइक का सामान मिलता है उस जगह पे आप जाएंगे तो बाइक के इंडिकेटर का साउंड कहेंगे तो वहाँ पे ये चीज़ दे देंगे आपको। कहेंगे जो बाइक के इंडिकेटर में साउंड आती है वो बज़र दे दीजिए, तो ये दे देंगे। तो इसको आप ला सकते हैं। इसके अलावा हमें सिंपली एक ये स्विच चाहिए खटखट वाला। तो चलिए अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये चीज़ हम बनाएंगे इस जो कि कार्डबोर्ड है इस पे बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब हमें ये बैटरी ले लेनी है और बैटरी को कुछ यहाँ पे ऐसे फिक्स करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको लगा लेते हैं यहाँ पे। इसको हमने लगा दिया अपना जो कनेक्टर है और इसे हमें यहाँ पे फिक्स करना है। इसके अलावा पहले हम इसका कनेक्शन कर देते हैं, ये जो स्विच का कनेक्शन है। तो इसमें आपको 2 टाइप के वायर दिख रहे हैं, एक ब्लू जो रेड है और एक ब्लैक है। तो चलिए ब्लैक वाले वायर को ले लेते हैं। आप इसमें कोई सा भी एक वायर सेलेक्ट कर सकते हैं, इसमें कोई ज़रूरी नहीं है। तो स्विच के एक बैटरी का जो वायर है इसमें कनेक्ट कर देंगे। इसमें ऐसे कनेक्ट कर देंगे और अगर आप चाहें तो इसमें सोल्डरिंग भी कर सकते हैं। और एक वायर ये बैटरी का हमने ब्लैक वाला एक साइड लगा दिया है और एक साइड में ये लगा देंगे बज़र का वायर जो कि है। अरे सुंगा बोलता भी कनेक्शन में क्यों आ रहा लगते भी बना यूट्यूबर कनेक्शन है बेकार है। तेज करना दिखा। तो अब आप देख सकते हैं ये जो ब्लैक वायर है हमने इसमें जोड़ दिए हैं। एक वायर इस बैटरी का है और एक ये साथ ही बज़र का है। तो ये वायर जुड़ चुका है। अब आप देख सकते हैं कि हम अगर इसको दबाते हैं तो ये अब इसका ये जो स्विच है इससे कनेक्शन हो चुका है और स्विच ऑन करेंगे तभी ये बजेगा। तो अगर आप इसको बंद भी करना चाहते हैं तो इससे बंद कर सकते हैं, इसीलिए हमने ये स्विच लगाया हुआ है। तो चलिए अब ये सारी चीज़ें हम इस पे कार्डबोर्ड पे फिक्स कर देते हैं। इसके लिए चाहिए हमें ये जो कि डबल साइडेड टेप आता है, इसको लगा लेंगे। हमारी बैटरी लग चुकी है और साथ ही ये बज़र भी इसमें लगा देते हैं। ये बज़र है, ये भी लग चुका है। तो अब आप देख सकते हैं हमारे ये जो मॉडल है ये तैयार हो चुका है। अब हम सिंपली इसको इसमें लगाएंगे, लेकिन ये अब स्विच हमारा ऑफ है। तो स्विच ऑन करते हैं पहले। आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। तो अब हम इसको हटा दिए तो ये बंद हो चुका है। तो अब हम चलिए इसको अपने जो कि डोर है उस पर फिक्स कर देते हैं। और सबसे ज़्यादा बात आपको बता दूं कि यहाँ पे मैंने सोल्डरिंग कर दी है, तो काफ़ी दिक्कत कर रहा था इसलिए मैंने सोल्डरिंग की है। तो आप भी सोल्डरिंग कर सकते हैं, और वरना अगर आपका वर्क करता है तो कोई ज़रूरत भी नहीं है। तो चलिए अब हम इसको अपने डोर पे फिक्स करते हैं। तो इसको फिक्स करने के लिए हमको चाहिए एक ये मेटल जिसमें जो कि टच होगा तभी ये वर्क करेगा, और एक हमने ये जो कि ब्लेड है ये ले ली है। एक वायर इस साइड लगा देंगे, एक इस साइड लगा देंगे, और जब दोनों आपस में टच होंगे तो उसमें वर्क करेंगे और काफ़ी सारा साउंड निकलेगा। तो चलिए अब हम इसको फिक्स कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने इसको यहाँ पे अपनी दीवार पे फिक्स कर दिया है, और एक ये मेटल की ये ले ली है जो कि इसको इस दरवाजे पे लगा दिया है, और जब ये चीज़ इसमें टच होती है तो ये अपने आप से साउंड करने लगता है। आप देख सकते हैं कुछ उसी प्रकार से है। ये ब्लैक वाली हमने जो कि अपने स्विच के निकाली थी, और ये रेड वाली वायर एक हमने इस मेटल पे लगा दी है,
और साथ ही ये बज़र की जो एक रेड वायर है उसको हमने इस मेटल पे लगा दिया है। तो अब हम इसकी टेस्टिंग करते हैं। ये हमारा स्विच है, अगर आप इसको चाहते हैं कि आप बंद रहे तो ये बंद भी हो सकता है, आवाज़ नहीं करेगा। और जब अपने स्विच को ऑन कर देंगे और जैसे ही ये इसमें टच होगा ये साउंड करने लगेगा। तो आप चलिए अब हम इसकी टेस्टिंग लेते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आपको कैसा लगा हमारे ये जो प्रोजेक्ट है आप कमेंट में भी हमें ज़रूर बता सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, अगली वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।